बहुरी बंद गल बहुरी बंद खलगन सति भाए, जे बिनु काज दाहिन बाए। अब मैं सच्चे भाव से दुष्टों को प्रणाम करता हूँ, जो बिना ही प्रयोजन अपना हित करने वाले के भी प्रतिकूल आचरण करते हैं। दूसरों के हित की हानि ही जिनकी दृष्टि में लाभ है, जिनको दूसरे के उजड़ने में हर्ष और बसने में विषाद होता है, परहित हानि लाभ जिनके रे, उजरे हर्ष विषाद बसेरे। हरिहर जसरा केस राउ से, परे अकाज भट सहस बाहु से। जो हरि और हर के यश रूपी पूर्णिमा के चंद्रमा के लिए राहु के समान हैं, अर्थात जहाँ कहीं भगवान विष्णु या शंकर के यश का वर्णन होता है, उसी में वे बाधा देते हैं। और दूसरों की बुराई करने में सहस्त्र भाव के समान वीर हैं, जो दूसरों के दोषों को हजार आंखों से देखते हैं और दूसरों के हित रूपी घी के लिए जिनका मन मक्खी के समान है, अर्थात जिस प्रकार मक्खी घी में गिरकर उसे खराब कर देती है और स्वयं भी मर जाती है, उसी प्रकार दुष्ट लोग दूसरों के बने बनाए काम को अपनी हान करके भी बिगाड़ देते हैं। जे पर दोष लखई से साकी, पर हित घृत जिनके मन माकी। तेज कृषाणु रोष मही से साव, आगे अवगुण धन धनी धने साव। जो तेज दूसरों को जलाने वाले ताप में, अग्नि और क्रोध में यमराज के समान है, पाप और अवगुण रूपी धन में कुबेर के समान धनी हैं, जिनकी बढ़ती सभी के हित का नाश करने के लिए केतु के समान है, और जिनके कुंभकर्ण की तरह सोते रहने में ही भलाई है। उदय केत समेत सबही के, कुंभकर्ण सम सोवतनी के। परे अकाज लगे तनु परे हरही, जिम हिम उपल कृषि दल घरही। जो ओले जैसे ओले खेती का नाश करके आप भी गल जाते हैं, वैसे ही दूसरों का काम बिगाड़ने के लिए अपना शरीर तक छोड़ देते हैं। मैं दुष्टों को हजार मुख वाले शेष जी के समान समझकर प्रणाम करता हूँ, जो पराये दोषों का हजार मुखों से बड़े रोष के साथ वर्णन करते हैं। बंदों खल जसे शेष सरोसा, सहस बदन बरनई पर दोषा। पुण्य प्रणवो पृथुराज समाना, पर यज्ञ सुनई सहस दस काना। पुनः उनको राजा पृथु, जिन्होंने भगवान का यश सुनने के लिए 10,000 कान मांगे थे, राजा पृथु के समान जानकर प्रणाम करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, और फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ, जो 10,000 कानों से दूसरों के पापों को सुनते हैं, फिर इंद्र के समान मानकर उनकी विनय करता हूँ। जिनको सुरा मदरा नीकी और हितकारी मालूम देती है, इंद्र के लिए भी सुरा नीक अर्थात देवताओं की सेना हितकारी है। बहुर शक्र सम बिनमो तेहि, संतत सुरा नीक हित हुई। बचन वज्र जे सदा प्यारा, सहस बदन पर दोष निहारा। जिनको कठोर वचन रूपी वज्र सदा प्यारा लगता है, और जो हजार आंखों से दूसरों के दोषों को देखते हैं। उदासीन अरमी तेती, सुनत जरई खलरीती। जानी पान जुग जोरी जनी, बिनती करई सप्रीति। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवो सुदशरथ अजर बिहारी। दुष्टों की यह रीति है
कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। यह जानकर दोनों हाथ जोड़कर यह जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिश कीन निहोरा, तिन निज ओर न लाऊ विभोरा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बायस पली हैं अति अनुरागा, होई निरामिस कबहु की कागा। बंदो संत सज्जन चरना, दुख प्रदो भय बीच कछु भरना। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछुड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतों का मिलना बिछुरत एक प्राण हर लेही, मिलत एक दुख दारुण देही। उपजई एक संग जग माही, जलज जोंक जिम गुण बिल गाई। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत रूपे संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलद अगाधु। भले अन भले निज निज कर तूती, लहत सुजस अप लोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सरि साधु, गरल अनल कलिमल सरि व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, जो जे भाव नीकित ही सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाशा और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पै लहई, लहई निचाई नीचू। साधु सराहिय अमरता, गरल सराहिय मीचे। मंगल भवन अमंगल हारी, प्रभु दशरथ अजर बिहारी। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने से होती है और वृष की मारने में। खले अगे अगुन साधु गुण गाहा, उभय अपार उदय गाहा। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र हैं। इसी से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण यात्राग नहीं हो सकता। ते ते कछु गुण दोष बखाने, संग त्याग न बिनु पहचाने। भले उपोच सब विधि उपजाए, गण गुण दोष वेद बिल गाए। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि
गुण अवगुणों से सनी हुई है। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। दुख सुख पापे पुण्य दिन राती, साधु असाधु सुजाति कुचाती। दानव देवे ऊंचे अरु नीचू, अमीय सजीवन माहुर मीचू। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन मृत्यु। माया ब्रह्म जीव ईश्वर, संपत्ति दरिद्रता रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाशा, मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई। स्वर्ग नरक अनुराग वैराग्य, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों ने उनके गुण दोषों का विभाग कर दिया। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, लक्ष्य लक्ष्य रंग अवनीसा। काशी मग सुर सरिक्रम नासा, मरु मारो मई देव गवासा। सरग नरक अनुराग विरागा, निगमा गुण निगमा गम गुण दोष विभागा। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतारी। संत हंस गुण गहीं पे, परिहरि बारी बिकारी। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रौ सुदशरथ अजिर बिहारी। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देई विधाता, तब तज दोष गुण ही मनुराता। विधाता जब इस प्रकार का हंस का सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। काल स्वभाव कर्म बरियाई, भले हो प्रकृति बस चुकई भलाई। सो सुधारे हर जन जिम लेई, दल दुखी दोष विमल जसु लेई। भगवान के भक्ति जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं जाता है। खलऊ करई बल पाए सुसंगु, मिलई मिटई न मलिन स्वभाव अभंगु। लख सुबेश जग बंचक देऊ, बेस प्रताप पूजिए तेऊ। जो बेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु का सा बेश बनाए देखकर बेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक ना एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। उगरई अंत न होई निबाहु, काल नेम जिम रामन राहु। कियु कुबेशु साधु सन मानु, जिम जग जामवंत हनुमानु। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जाम्बवान और हनुमान जी का हुआ। बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है, यह बात लोक और वेद में है और सभी लोग इसको जानते हैं। हानि कुसंग सुसंगति लाहू, लोक वेद विदित सब काहू। गगन चढ़ई रज पवन प्रसंगाओ, कीचई मिलई नीच जल संगाओ। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वही नीच की ओर बहने वाले जल के संग से कीचड़ में मिल जाती है। साधु के घर में तोता मैना राम राम सिमरते हैं
और असाधु के घर के तोता मैना गिन गिन कर गालियां देते हैं। साधु असाधु सदन सुख सारी, सुमिरई राम देहि गनगारी। धूम कुसंगत कार्य होई, लिखिए पुराण मंजु मस सोई। कुसंग के कारण धुआं कालिक कहलाता है और वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है। सोई जल अनल अनिल संघाता, होई जलद जग जीवन दाता। और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। ग्रह भी सज जल पवन पटे, पाई कुजोगे सुजोगे। होई कुवस्तु सुवस्तु जगे, लखई सुलक्षण लोगी। ग्रह औषधि जल वायु और ब्रह्म वस्त्र, ये सब भी कुसंग और सुसंग पाकर संसार में बुरे और भले पदार्थ हो जाते हैं। चतुर और विचारशील पुरुष ही इस बात को जान पाते हैं। सम प्रकाश तम पाके दू, नाम भेद विद कीन। ससि सो सके पो सके समुझी, जग जस अप जस दीनी। महीने के दोनों पखवाड़ों में उजियाला और अंधेरा समान ही रहता है, परंतु विधाता ने इनके नाम में भेद कर दिया। एक का नाम शुक्ल और दूसरे का नाम कृष्ण रख दिया। एक को चंद्रमा का बढ़ने वाला और दूसरे को उसका घटाने वाला समझकर जगत ने एक को सुयश और दूसरे को अपयश दे दिया। जड़ चेतन जग जीव जति, सकल राम मैं जानी। बंदों सबके पद कमल, सदा जोर जुग पानी। जगत में जितने जड़ और चेतन जीव हैं, सबको राम मैं जानकर मैं सबके चरण कमलों की सदा दोनों हाथ जोड़कर वंदना करता हूँ। देव धनुज नर नाग खगे, प्रेत पितर गंधर्व। बंदों किन्नर रजन चरे, कृपा करो अब सर्व। मंगल भवन मंगल हारी, द्रवो दशरथ अजर बिहारी। देवता दैत्य मनुष्य नाग पक्षी प्रेत पितर गंधर्व किन्नर और निशाचर सबको मैं प्रणाम करता हूँ। अब सब मुझ पर कृपा कीजिए। आकर 4,84,000 जाति जीव जल थल नभवासी। 84 लाख योनियों में 4 प्रकार के जीव स्वेदज अंडज उद्भिज जरायुज जल पृथ्वी और आकाश में रहते हैं। उन सब से भरे हुए सारे जगत को श्री सीताराम मैं जानकर मैं दोनों हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ। सिया राम मैं सब जग जानी, करऊं प्रणाम जोर जोग पानी। जान कृपा कर किंकर मोहू, सब मिल करहु छाड़ छल छोहू। मुझको अपना दास जानकर कृपा की खान आप सब लोग मिलकर छल छोड़कर कृपा कीजिए। मुझे अपनी बुद्धि बल का भरोसा नहीं है, इसलिए मैं सबसे विनती करता हूँ। निज बुद्धि बल भरोसे मोहि नाही, ताते विनय करऊ सब पाही। करन चहु रघुपति गुण गाओ, लघुमति मोर चरित अवगाओ। मैं श्री रघुनाथ जी के गुणों का वर्णन करना चाहता हूँ, परंतु मेरी बुद्धि छोटी है और श्री राम जी का चरित्र अथाह है। इसके लिए मुझे उपाय का एक भी अंग अर्थात कुछ लेस मात्र भी उपाय नहीं सूझता। मेरे मन में बुद्धि कंगाल है। मेरे मन और बुद्धि कंगाल है, किंतु मनोरथ राजा है। सूझ न एक अंग उपाऊ, मन मति रंग के मनोरथ राऊ।
मत यति नीचे ऊंचे रुचे आछी। मेरी बुद्धि तो अत्यंत नीची है और चाह बड़ी ऊंची है। चाहिए अमीय जगे जुरई न छाछी। चाह तो अमृत पाने की है, पर जगत में जुड़ती छाछ भी नहीं है। क्षमिय सज्जन मोरे ढिठाई, सुनिए बाल बचन मन लाई। सज्जन मेरी ढिठाई को क्षमा करेंगे और मेरे बाल बचनों को मन लगाकर प्रेम पूर्वक सुनेंगे। जो बालक कहे तो तेरी बात आओ। जैसे बालक जब तोतले वचन बोलता है तो उसके माता पिता उसे प्रसन्न मन से सुनते हैं। सुनई मुदित मन पितुअरु माता, हंसियई कूर कुटिल को बेचारी। जे पर दूषण भूषण धारी। किंतु क्रूर कुटिल और बुरे विचार वाले लोग जो दूसरों के दोषों को ही भूषण रूप से धारण किए रहते हैं, अर्थात जिन्हें पराये दोष ही प्यारे लगते हैं, हंसेंगे। निज कबित्त के ही लागे ननी का, सरस हो अथवा अति फीका। रसीली हो या अत्यंत फीकी, अपनी कविता किसे नहीं अच्छी लगती। किंतु जो दूसरों की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। जे पर भनिति सुनत हर साही, ते बर पुरुष बहुत जग नाई। जग बहु नर सर सम भाई, जे निज बाड़ी पढ़ई जल पाई। हे भाई, जगत में तालाबों और नदियों के समान मनुष्य ही अधिक है, जो जल पाकर अपनी ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपनी ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही है, जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरे का उत्कर्ष देखकर उमड़ पड़ता है। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देगी पूरे बिदु बाड़ई जोई। भाग छोटे अभिलाष बड़े, करो एक विश्वास। पइये सुख सुन सुजन सब, खल करिए उपहास। मंगल भवन अमंगल हारी, कबो सुतरत अजर बिहारी। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे।